नमस्कार दोस्तों, साजन क्रिएशन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं वो बहुत ही इफेक्टिव रेसिपी है और सबको काम आएगी। विंटर में तो बहुत ही यूजफुल है। तो आइए बनाते हैं। तो ये अरडूसी जो बोलते हैं उसके लीफ है। इसको मैंने धो के साफ करके रखे हैं और हम 1 गिलास पानी लेंगे। ये सर्दी खांसी जब बहुत ही ज़्यादा हो जाती है और तब ये बहुत ही आयुर्वेदिक उपचार में बहुत ही काम आता है। तो आप एक इंसान के लिए 10 लीफ लेंगे और 1 गिलास पानी लेंगे। तो पहले हम 1 गिलास पानी को बॉईल करने के रखेंगे और उसमें हमारे लीफ डाल देंगे। हमारा पानी उबल गया है तो मैंने जो लीफ धो के रखे थे उसको मैंने काट दिया है और काट के इसमें डालेंगे। अभी पानी इतना उबालना है कि एक्सट्रैक्ट बन जाए, कॉन्सेंट्रेट। तो इसको आधा हो तब तक हम इसको उबालेंगे। इसको स्लो फ्लेम में अभी उबालना है, बहुत फास्ट भी नहीं करनी है, मीडियम फ्लेम। इसको आधा होने तक उबालते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें अजवाइन और ब्लैक पेपर है वो नहीं डालें, प्लेन बॉईल होने दें, फिर इसको आधा होने के ठंडा होने के बाद यूज़ करें। और अगर बड़े के लिए यूज़ कर रहे हैं जिसको ज़्यादा सर्दी खांसी है तो उसमें अजवाइन और ब्लैक पेपर आप डालिए, इससे बहुत ही अच्छी इफेक्ट आएगी। हमारा पानी उबल के रेडी हो गया है। अभी इसको ठंडा होने तक रह देते हैं, फिर आगे की प्रोसीजर करते हैं। तो देखिए, हमने 1 गिलास पानी लेके हमने अरडूसी के पान डाले थे तो आधा गिलास हो गया है। अभी ठंडा भी हो गया है। अभी इसमें हम 2 टेबलस्पून हनी डालेंगे। आप बच्चों को पिला रहे हैं तो सिर्फ हनी ही डालें, नहीं तो बच्चे पिएंगे नहीं। ये एक्सपेक्टोरेंट है, एंटीस्पाज्मोडिक भी है, तो बहुत ही इफेक्टिव है। बच्चे अगर दवाई नहीं खाते सर्दी खांसी में तो ये पिलाइए, आराम से बच्चे पी लेंगे। ये अरडूसी का जो इंग्लिश नेम है वो मालाबार नट है और इसका बॉटनिकल नेम आधातोड़ा वसिका होता है। आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट में बहुत ही काम आता है। तो आप ये घर पे ज़रूर बनाइएगा। आप एक बार पिएंगे तो आप इसकी इफेक्ट देख सकते हैं कि कितनी अच्छी होती है। तो घर पे ज़रूर बनाइएगा और मेरी चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।